बनाएंगे आले पक। इसके लिए अदरक लिया है 100 ग्राम, 200 ग्राम है गुड़। आप इसकी जगह शक्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है इलायची पाउडर, आप ये डाल भी सकते हैं या चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं। अदरक को छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है, आप चाहे तो इसको ग्रेट भी कर सकते हैं। ये हमने आले पक के लिए कढ़ाई रख दी, इसमें डालेंगे हम ये गुड़। बिल्कुल 1 चम्मच पानी डालेंगे। ये गुड़ को हम हिलाते रहेंगे, नीचे गुड़ जलना नहीं चाहिए। इसको पिघलने तक हम चलाते रहेंगे, इसको छोड़ना नहीं बिल्कुल। अब इसमें डालेंगे ये पिसा हुआ अदरक। अब इसको भी मिलाएंगे, इसको गाढ़ा होने तक पकाएंगे। तो इसमें डालेंगे बिल्कुल आधा चम्मच इलायची का पाउडर, इसको मिलाएंगे। अदरक के बहुत सारे फायदे हैं, इसके लिए खांसी के लिए, जुकाम के लिए अच्छा माना जाता है। इसके लिए मैं आज ये आलू पक बना रही हूँ। आप इसको बड़े बूढ़े सब खा सकते बच्चे। ये आलू पक हमारा रेडी है। अब गाढ़ा भी पक गया। अब इसको प्लेट में फैलाएंगे। ये प्लेट को ग्रीस कर लिया था घी से, अब इसमें फैलाएंगे। अब इसको ऐसे टाइट करेंगे, इसको ठंडा होने रख देंगे। ये आलू पक हमारा रेडी है। इसको हमने छुरी से कट कर लिया था, अब इसको निकालेंगे ऐसे। ये आलू पक हमारा रेडी है। ये सर्दी जुकाम खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें।